वेलकम बैक दोस्तों, ट्रक ज्ञान पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर देख सकते हो 19-18 का वर्किंग व्यू। काफ़ी हद तक गाड़ी साइड्स कंप्लीट हो चुकी हैं, शीशे वगैरह डलने रह गए हैं गाड़ी के। यहाँ पर देख सकते हो। और आप कैबिन काम भी आप यहाँ पर देख सकते हो। कैबिन का 3D कैबिन यहाँ पर डिज़ाइन हो रहा है गाड़ी का, बहुत ही एरोगेंट लुक आ रही है। यहाँ पर देख सकते हो खिड़की की आवाज़ आप देख सकते हो कैसी फिटिंग हुई है खिड़की की। यहाँ पर देख सकते हो आप। पीछे बॉडी का आप व्यू देख सकते हो। पीछे आप देख सकते हो चादर लगी हुई है, उसके नीचे लकड़ी का फर्श लगा हुआ है और लर वगैरह दोनों कसी गई है ऊपर पीछे। यहाँ पर देख सकते हो डाला वगैरह फिट हो चुका है गाड़ी का। इसी साइड में सेम काम हुआ है। ये आप साइड्स के जो जाल पड़े हुए हैं, तो दिल्ली जाले हमने बनाए हुए हैं वो रहे। और जो फ्रंट में आगे बोर्ड लगेगा, हम एक बार उसका आपको रिव्यू दिखाते हैं, वो भी तैयार यहाँ पर हो रहा है। यहाँ पर देख सकते हो फ्रंट का जो बोर्ड है वो यहाँ पर तैयार हो रहा है। सफाई देख सकते हो आप, और लेटेस्ट डिज़ाइन आपको गिल ट्रक बॉडी पर ही मिलेंगे। हर एक काम को आप बारीकी से हम यहाँ पर देख सकते हो आप, पूरी सफाई यहाँ पर मिल रही है। यहाँ पर अभी आई कैट्स हम लगाएंगे, आई कैट्स लगकर कल को आपको एक बार दोबारा वीडियो से अपडेट करेंगे। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार दोस्तों।